पूरा धानाचूली दिख रहा है। बहुत ही प्यारा व्यू है यहाँ से, रोड से लगी हुई आपको एक ज़मीन दिखा रहा हूँ मैं, 4 से 4.5 ये जो आपको सिंदूरी कलर के एंगल जैसे दिख रहे हैं, ये स्टार्ट हो जाती है यहाँ से ज़मीन। इस कॉर्नर से नीचे ये पैदल का रास्ता जा रहा है डामर रोड से लगा हुआ, और उसी से डामर रोड से लगी हुई ये ज़मीन है। चार से 4.5 नाली का ये प्लॉट हो जाता है। कछेलिक मार्केट यहाँ से 1 किलोमीटर हुई एग्जैक्ट। बहुत ही प्यारी ज़मीन है, सुबह से शाम तक धूप रहती। सामने आपको ये एंगल दिख रहा है, ये जो ग्रीन कलर की टंकी रखी है हिसालू होम स्टे से नीचे, टंकी के सीट से ये नीचे एंगल लगा है। एक स्टेप, 2 स्टेप, ये नीचे एंगल फिर आ गया तीसरा, और एक चौथा। नीचे आपको पैदल का रास्ता भी दिख रहा होगा, इसके ऊपर ये ज़मीन। सुबह से शाम तक की धूप रहती है। ईस्ट फेसिंग प्लॉट होगा ये। व्यू भी बहुत प्यारा है। सामने ये रेयरवन रिजॉर्ट होगा। कमर्शियल पर्पज से बहुत ही अच्छी है।